वेलकम बैक टू माई चैनल। आई होप यू आर रियली गुड होंगे। आज मैं आपको दिखाता हूँ कोलकाता का ट्राम। ये एक्चुअली इंग्लैंड और दूसरा कोलकाता में चलता है कि वो कोई विक्टोरिया थी वही वैसे चलता है। तो सोचा यार इंटरेस्टिंग है यार, एक विक्टोरिया एक मतलब कोलकाता में और एक दूसरा इंग्लैंड में चलता है, तो देखा जाए कैसा है नहीं है। तो इसलिए देखते हैं कैसा है कोलकाता का ट्राम। वैसे तो और सब देश में चलना बंद हो गया है। फिर क्यों नहीं पुलिस बाहर निकल रहे
अगर से आपको ये वीडियो पसंद पड़ता है तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर करिए। तब तक के लिए एज ऑलवेज अलविदा, शुक्रान, माशाल्लाह, टेक केयर एंड यू वाट माय लवली माय फ्रेंड्स, गुड बाय।